अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाह। मैं मोहम्मद ज़ीशान शानी और आप देख रहे हैं अल शरीफ ऑटो केयर EFI इलेक्ट्रिशियन एंड कार एसी। तो दोस्तों PS 1.8 है तो ये गाड़ी मिसिंग नहीं छोड़ रही। तो अभी हम इस गाड़ी के फॉल्ट को क्लियर करेंगे और आपके साथ शेयर करेंगे। गाड़ी के मीटर के अंदर कोई चेक लाइट नहीं आ रही। गाड़ी के अंदर जो फॉल्ट है वो हल्के हल्के गाड़ी झटके लगाती है, जो कि आप महसूस कर रहे होंगे। गाड़ी के अंदर आवाज़ से महसूस हो रहा होगा। गाड़ी इस वक्त 20-25 की स्पीड पे जा रही है और गाड़ी ये आस्ता आस्ता झटके लगा रही है। तो इसके लिए हम कोड आए या ना आए तो इसको हम कैसे चेक करेंगे, ये मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो सबसे पहले आपने स्कैनर को कनेक्ट करना है। स्कैनर को कनेक्ट करने के बाद आपने उसकी डाटा लिस्ट में आ जाना है। पहले इसके कोड चेक करेंगे तो कोई पहले देखेंगे कोड तो नहीं आ रहा। तो इसके अंदर अभी कनेक्ट होने के बाद आपको पता चल जाएगा कोई कोड है कि नहीं। AF सेंसर का कोड वो जो पहले ही आ रहा है उसको हम अरेज कर देते हैं। गाड़ी झटके अभी भी लगा रही है, यह कोड अभी क्लियर है। तो इसके बाद अभी हम क्या करेंगे, इसकी डाटा लिस्ट के अंदर आ जाएंगे। अल शरीफ ऑटो केयर EFI इलेक्ट्रिशियन एंड कार एसी अफजाबाद। तो दोस्तों जो दोस्त ट्रेनिंग करनी है, जिन्होंने मीटर की या कंप्यूटर रिपेयरिंग की, वो हमारे पास विज़िट करें। हम इंशाल्लाह 2 से 4 दिन के अंदर इनको ट्रेन कर देंगे। ये उन दोस्तों के लिए है कि जो कि काफ़ी ज़्यादा काम कर लेते हों, EFI का सारा काम कर लेते हों, सिर्फ प्रोग्रामिंग वाला काम उनको ना आता हो। तो अभी हम ये डाटा लिस्ट में आ जाते हैं। डाटा लिस्ट में हम नीचे आके मिस फायर ढूंढेंगे। तो स्कैनर में डाटा लिस्ट में आ जाते हैं। इसमें आपने इंजन RPM सेलेक्ट करने हैं, बाइसिकल स्पीड, ये 2 चीज़ें। इसके बाद वाटर टेम्परेचर सेंसर हम इसके अंदर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद हम वाटर टेम्परेचर और ये चीज़ों के बाद हम मिस फायर 1 सिलेंडर 2 3 4 चारों का निकालेंगे। ये आगे मिस फायर 1 2 3 और ये 4 चारों मिस फायर आगे। अभी हम इनको सिलेक्ट आइटम में आ जाएंगे। ये सिलेक्ट आइटम हो गए। ये जो अभी हमने सेलेक्ट किए ये सब ने आ गए। अभी जैसे ही जो सा सिलेंडर मिस फायर करेगा उस सिलेंडर के आगे रीडिंग आना शुरू हो जाएगी कि कितना मिस फायर कर रहा है। अभी इसको ड्राइव करेंगे। जब तक ये बैटरी पे गाड़ी चलेगी, हाइब्रिड पे चलेगी, तब तक ये मिसिंग नहीं करेगी। जैसे ये इंजन पे आएगी तब मिसिंग शुरू हो जाएगी इसकी। अभी हम चेक करेंगे कि ये देखें कि नंबर 1 सिलेंडर भी ठीक है। नंबर 2 सिलेंडर जो है ना हल्की हल्की मिसिंग कर रहा है। 2 मिस फायर उसने अभी तक किए हैं। तो नंबर 3 भी ठीक है और नंबर 4 भी ठीक है। थोड़ी सी स्पीड बढ़ाएंगे तो अगर मिस फायर ज़्यादा होंगे मिस फायर तो फिर हम इसको कोयल को ये चेक करेंगे। ये कोयल की जगह प्लग भी ख़राब हो सकता है और इंजेक्टर भी हो सकता है। ये देखिए अभी मिस फायर कर रहा है सिलेंडर जो है ना, वो 12 मिस फायर अभी तक इसने किए हैं। मिस फायर हम देखेंगे, नंबर 1 सिलेंडर भी ठीक काम कर रहा है, नंबर 2 मिस फायर कर रहा है, नंबर 3 ठीक है, नंबर 4 ठीक है। अभी 2 नंबर सिलेंडर की यहाँ तो कोयल में मसला है, या इंजेक्टर में मसला है और यहाँ इसके प्लग में मसला है, यहाँ टेपर पे भी मसला हो सकता है। अभी हम जाके इसका ये मसला हल करेंगे। वीडियो में हम मुकम्मल इसका फॉल्ट का हल भी करेंगे।
ये इसका प्लग है जो अभी खुला है, ये इसके प्लग में मसला है, ये इसकी कोयल में मसला है। प्लग हमने चेंज कर दिया, अभी दोबारा यही कोयल लगा के दोबारा हम इसकी ड्राइव करते हैं। अभी सिस्टम सिलेक्शन किया है और गाड़ी की ड्राइव रोड टेस्ट कर रहे हैं। मीटर में कोई चेक है, अभी हमारी गाड़ी क्लियर हो गई है और शीफ ऑटो क्लियर ये मिसवार चेक करने का और इसका फॉल्ट का हल करने के लिए ये तरीका का इस्तेमाल किया जाता है। अभी गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर है। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज़।